बताइए सर। ये जो पिछले 19 दिनों से अखिल भारतीय अंबेडकर महासभा आंदोलन कर रही है, ये आंदोलन की नौबत नहीं आनी चाहिए थी। ये देश सबका है, किसी व्यक्ति विशेष या कुछ चंद जातियों का नहीं है। इस देश में जो लोग रहते हैं सभी को समान रूप से आगे बढ़ने की आज़ादी होनी चाहिए। और जो जितने भी संसाधन है सर देश के अंदर, उन संसाधनों का विकेंद्रीकरण ठीक से नहीं हुआ है, उनका डिस्ट्रीब्यूशन ठीक से नहीं हुआ है। कुछ लोग विकास की दौड़ में बिल्कुल पिछड़ गए। कुछ लोग तो ऐसे हालात में जिनको कपड़े भी नहीं, खाने को रोटी भी नहीं है, पढ़ाई तो बहुत दूर की बात है। कुछ लोग जो ऐसे हैं जिनको पैसा वो गिन नहीं सकते कितना पैसा है। मैं समझता हूँ जितने देश में संसाधन है इनका डिस्ट्रीब्यूशन ठीक से होना चाहिए। और जो लोग पीछे छूट गए उनको आगे बढ़ने के लिए सरकार को स्पेशल योजनाएं बनानी चाहिए। जो स्पेशल कंपोनेंट प्लान 1979 में बना, 1975 में ट्राइबल सब प्लान बना, उस प्लान का क्या हुआ? अगर सरकारें इफेक्टिव तरीके से उसको इम्प्लीमेंट करती तो शायद आज ये अनुसूचित जाति जनजाति के लोग बहुत आगे निकल चुके होते। और अगर ओबीसी के लिए जब जो रिजर्वेशन की बात हुई थी, अगर उसका इफेक्टिव तरीके से इम्प्लीमेंटेशन हुआ होता तो ये जातियां सारी शायद आज मुख्य धारा में आ चुकी होती। लेकिन जिस तरीके से ये नो डिटेंशन पॉलिसी लाके सरकार ने एजुकेशन को बर्बाद किया है, जिस तरह ये धीरे धीरे करके सरकारी स्कूल को कमजोर करके प्राइवेट स्कूल खोले हैं, उससे कहीं ना कहीं जो आम जो गरीब समाज है, जो देश का मूल निवासी है, वो बहुत ज्यादा पिछड़ गया है। और जो ठेकेदारी प्रथा इन्होंने लागू की है, उससे जो धीरे धीरे जो रिजर्वेशन से थोड़े बहुत लोग आ जाते थे, उनका आगे बढ़ने का रास्ता भी बंद कर दिया गया है। तो ये इस तरह अगर चलता रहा तो वो दिन दूर नहीं है जब देश के अंदर एक ऐसी स्थिति आ जाएगी, विद्रोह वाली स्थिति आ जाएगी। और ये ऐसे लोग हैं जो भारत के संविधान में आस्था रखते हैं, जो डॉक्टर बाबा साहब को मानने वाले लोग हैं। वो संविधान के खिलाफ जाकर अराजकता वाला काम नहीं करना चाहते। लेकिन केंद्र सरकार और राज्य सरकारें मिलकर अगर कोई ठोस नीति नहीं बनाएगी, उनके विकास की कोई ठोस योजना नहीं बनाएगी, अगर ट्राइबल सब प्लान, स्पेशल कंपोनेंट प्लान को इफेक्टिव तरीके से इंप्लीमेंट नहीं किया जाएगा, अगर रिजर्वेशन पॉलिसी इंक्लूडिंग प्रमोशन ढंग से लागू नहीं की जाएगी, तो देश के लिए ये अच्छी बात नहीं है। और देश को एकजुट रखने के लिए इन सबको आगे बढ़ाना जरूरी है। सबके लिए बढ़ने के अवसर, अच्छे अवसर बनाने पड़ेंगे। अगर ये नहीं हुआ तो देश के लिए मैं समझता हूँ बहुत खतरनाक समय आ जाएगा। एक तरफ तो मोदी सरकार खूब बड़े बड़े वादे करते हैं दलित परिवारों को लेकर। वादे तो मोदी जी वादे ही तो करते हैं, जुमले ही तो करते हैं। वो वादे पूरे तो उन्होंने आज तक कोई भी नहीं किए। मोदी जी ने चुनाव से पहले वादा किया था सबके अकाउंट में 15-15 लाख रुपए आएगा। उन्होंने कहा था अच्छे दिन आने वाले हैं। उन्होंने कहा था बहुत हुई महंगाई की मार, अब की मार मोदी सरकार। उन्होंने कहा था महिलाओं को सुरक्षा होगी। लेकिन जब से मोदी जी का राज आया है, तब से इस देश का गरीब, इस देश का किसान, इस देश का मजदूर, इस देश का दलित, पीड़ित, शोषित, उन सबके ऊपर लगातार जुल्म हो रहा है। उनका जीना दूभर हो गया है। काला धन वापस लेके नहीं आ पाए, 2 करोड़ रोजगार दे नहीं पाए। कौन सा वादा पूरा किया मोदी जी ने? देखा जाए तो देश को धीरे धीरे गर्त की तरफ मोदी जी ले गए। और मुझे पूरा विश्वास है देश की जनता 2019 में उनको उनका रास्ता दिखा देगी।